हेलो गाइस, वेलकम टू सुरजीत ब्लॉग। तो गाइस, मैं आज आपको मेरे बाइक पे जो साइलेंसर लगा है मैं इसके बारे में बताऊंगा और इसका प्राइस वगैरह कितना है और इसका साउंड कैसा है मैं आपको दिखाऊंगा। तो पहले तो आप इसका फिटिंग देख लीजिए। तो गाइस, ये जो साइलेंसर है मैंने अमेज़न से परचेज़ किया था और इसका प्राइस था 2200 और 250 रुपीज़ का मुझे शिपिंग चार्ज लगा। तो आप देख सकते हैं मेरे बाइक पे ये साइलेंसर लगने के बाद कैसे लग रहा है। तो दोस्तों, इस साइलेंसर पे आपको बहुत सारे और भी कलर मिल जाएंगे, जैसे कि क्रोम और ब्लैक टिप क्रोम साइलेंसर। और मैंने जो लिया है, मैंने क्रोम टिप और ब्लैक साइलेंसर लिया है और आपको फुल ब्लैक पे भी मिलेगा। तो आपको जो पसंद है आप वो परचेज़ कर सकते हैं अमेज़न से जाके। आप तो गाइस, मैं और एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ। तो अगर आप बाइक ले रहे हैं रॉयल एनफील्ड का और अगर आप साइलेंसर लगाना चाहते हैं, तो पहले तो ये अभी इलीगल हो चुका है। तो फिर भी अगर आप चाहते हैं तो आप लगा सकते हैं, पर सिटी वगैरह पे ज़्यादा नहीं चला सकते, चालान का इशू है। तो दूसरी बात है दोस्तों, अगर आप साइलेंसर लगाना चाहते हैं बाइक पे, तो पहले आप बाइक लेके ही साइलेंसर मत लगाइए, थोड़ा रुक जाइए। बाइक का जब सेकंड सर्विसिंग हो जाता है तो तभी आप लगाए, तो वो अच्छा रहता है इंजन के लिए। तो आप देख सकते हैं मेरे बाइक ओडोमीटर पे 3143 किलोमीटर चल चुका है बाइक। तो मैं कुछ दिन पहले ही बाइक का जो सर्विसिंग है, सेकंड सर्विसिंग, वो करवाया है और तभी मैंने जो ये साइलेंसर है वो लगाया है। तो गाइस, ये जो वीडियो है मैं यहीं पर एंड करता हूँ। और आपको अगर और भी रॉयल एनफील्ड पे मॉडिफाई के वीडियो चाहिए तो आप ज़रूर से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर और लाइक कीजिए इस वीडियो को। तो अभी के लिए बाय बाय, नेक्स्ट वीडियो पे आपके साथ मिलते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं फेसबुक, गूगल प्लस और इंस्टाग्राम पे।